हेलो कल्लू जी, प्लीज पिक अप द कॉल। कल्लू जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं, कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर कल्लू जी, प्लीज जल्दी से फ़ोन उठाइए, आपके चाहने वाला का कॉल आया है मिस्टर कल्लू। हेलो जी, प्लीज जल्दी से फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। प्लीज रिसीव द कॉल कल्लू जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं तो मिस्टर कल्लू जी कृपया कॉल उठा लीजिए, नहीं तो कॉल कट जाएगी।